वो सब गाइस, आई एम बैक विथ अनदर वीडियो। सो आज की तारीख है 22 अप्रैल और आप देख सकते हैं बाल बहुत बढ़ चुके और थोड़े साइड से बहुत ख़राब भी हो गए, तो अभी कटा के आएंगे आज। अभी फ़िलहाल टाइम हो रहा है 12:30 और उसके बाद एक और काम है, तो मैं आपको बाद में बताता हूँ वो काम क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। रीज़न बिहाइंड तो आवाज़ आ रही है मालूम नहीं, पर मैं अपने फ्रंट कैमरा से ब्लॉग करता हूँ। चलो, तो मैं जूहू बीच से क्यों आया, मैं बाय द वे बाल कटाने जा रहा था। तो विले पार्ले का जो रोड पे बहुत क्राउड था और जूहू जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ से ऑलमोस्ट विले पार्ले के आधे रास्ते तक तो बीच ही है। तो मैंने सोचा बीच से चलते, क्योंकि यहाँ पर ठंडी हवाएं भी आ रही। और आज बाय द वे इतना क्राउड नहीं जितना नॉर्मली होता है, पूरा खाली पड़ा है जूहू बीच। संडे का टाइम है पर फिर भी, और संडे के टाइम मोस्टली शाम के टाइम बहुत ज़्यादा क्राउड आता है पर, और आंखें खोलने नहीं हो रही, इतनी धूप है, बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है पर। और अगर थोड़ी देर यहाँ पर मैंने सीट को सिर्फ ऐसे ही रख दिया तो समझ लो कि बैठना ऑलमोस्ट नामुमकिन है, इतनी गर्म हो जाती है। चलो बस ऐसे ही टाइम पास के लिए आए थे। दिखाया था वो जेट स्की थी सही में। मेरे को ना जाने कितने दिन हो गए जूहू बीच पे आके। लास्ट टाइम मैं आया था वो था करीबन 2 महीने पहले। उसके बाद से बहुत कुछ चेंज हो गया जूहू बीच पे। मेरे को तो मालूम ही नहीं था जेट स्की भी स्टार्ट हो गई जूहू बीच पे और होवरक्राफ्ट भी है। तो मतलब मैं टाइम के बहुत पीछे जी रहा हूँ। सो मॉल में एंटर कर चुके हैं, पसीना बहुत आ रहा है, साइकिलिंग कर रहे हैं। सो मैं अभी फ़िलहाल हूँ प्राइम मॉल में। तो यहाँ पर पीछे की तरफ एक है सलून, मैं दिखाऊंगा बाद में, पर तभी बोलूँगा नहीं क्योंकि बहुत शर्म आती है। सो उस हेयर सलून में 100 रुपये में एनी हेयर कट, और यूनिसेक्स सलून है, बोथ मैन एंड वुमेन कैन का। आई कांट इवन एक्सप्लेन कितनी गर्मी हो रही है। तो बाय द वे अगर आप प्राइम मॉल में आओगे तो आपको दो हेयर सलून दिखोगे फर्स्ट फ्लोर पे बाय द वे, अगर आप इनकेस आना चाहोगे तो मैं जो मैं जहाँ पर कटाता हूँ वो ये है एक्सप्रेस हेयर स्टूडियो। यहाँ पर 100 रुपये में बाल कटिंग होगी। बाय द वे पीछे भी है उसके जस्ट अपोजिट हेयर एक्सप्रेसो करके, तो उसमें मत आना इनकेस अगर आप वीडियो देख के आओगे तो। बस बाद में अभी हेयर कटिंग के बाद में एक वीडियो बताता हूँ कि कैसे लगूँगा मैं हेयर स्टाइल में। हाल में कैसे लग रहा हूँ वो देख लो। कटिंग करवा लिया, जैसा दिख रहा हूँ। ओवरऑल 100 रुपीज़ के हिसाब से बराबर है, ओके था। मैं ऑलरेडी यहाँ पर मोस्टली यहाँ पर ही आता हूँ, पर ओके हेयर कटिंग होती है, इसलिए मैं मोस्टली यहाँ पर 3 दुकानें, टोटल 3 दुकानें जहाँ पर मैं बाल कटाता हूँ अलग अलग हर टाइम। तो इस टाइम बाकी दुकानें नहीं मिल रही थी तो यहाँ पर आ गया। बस भाई यही दिखाना था। बाय द वे आज मेरा थोड़ा सर भी दर्द हो रहा था तो वीडियो बराबर बन नहीं पाई होगी, तो सॉरी। सो व्हाट्स अप। अगर आपको मेरा नया हेयर स्टाइल अच्छा लगा तो यार कमेंट में बताना। कि बाय द वे मैंने आपको सुबह में बताया था कि देयर इज़ वन मोर थिंग विच आई नीड टू टेल यू, कि वो बात थी कि मैं अभी छुट्टियों में पार्ट टाइम जॉब भी ढूंढने वाला था। तो आज मैं मॉल्स वगैरह में जाने वाला था कि पूछने के लिए कि कोई पार्ट टाइम जॉब है क्या नहीं है, पर ऐसा नहीं हो पाया। टाइम ऑलरेडी बहुत वेस्ट हो गया। मैं बाल कटिंग करने गया था तो
वहाँ पर ऑलरेडी मेरे से पहले 4 जन और थे जिनका बाल काटना था, तो उन लोगों ने मेरे को थोड़ी देर रुका के रखा। ऑलमोस्ट मेरे 2 घंटे वेस्ट हो गए। तो चलता है यार, कल देखेंगे। सो अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो यार लाइक कर दो। अगर पसंद आया आज का ब्लॉग, किसी भी कारण से पसंद आया तो यार लाइक करो, या तो मेरे बाल पसंद आए तो यार लाइक कर दो। बाकी बस भाई, तो हेयर स्टाइल कैसे कमेंट में बताना।